آید ساقی از عهد و قراری از علی برگشته پسر فاطمه با تیغ علی برگشته میرسد منتقم خون خدا بسم الله هر که دارد هوس کرب و بلا بسم الله بعد قد قامت مهدی چه نمازی بشود دل و دل دارد ابراز و نیازی بشود نعره تکبیر نعره رسالت نعره رسالت نعره حیدری نعره حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بر محمد و آل محمد بلند ترین صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحیات والاکرام اللہم نختارہ من شجرۃ الانبیاء ومشکات الضیاء والمنہاج البادی وکتاب الہادی مولتہ بمکہ وہجرتہ بطیبہ اللہ بہا ذکرہو بے حجت کافیا و موعظت شافیا ارسلہو بدین المشہود و علم الماسور و کتاب المستور و نور ساتے و زیاہ اللہ میں مولانا مولا سکلائن چت الحسن والحسین ابل قاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المحسومین المنتخبین المنتجبین المظلومین ولعنت اللہ علی آتائہم اجمعین من یومنا ھذا الى يوم الدين اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب صلوات بابا دیکھ خدا بند کریم سید رضی شاہ صاحب قبلہ کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے ان کے رزق و عزت میں اضافہ فرمائے جو شبیر صاحب یوکے میں ہیں مالک انہیں بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے اور سید شوکت شاہ صاحب اور ان کے جتنے خاندان والے ہیں مالک صاحب کی حفاظت فرمائے جتنے سید امتی صفے اعضا پہ موجود ہیں جتنے ملنگ عزادار ماتمی جوان سنگتی ماتمی ہیں مولا سب کی حفاظت فرمائے ماتمیوں کو مولا لمبی زندگی عطا فرمائے عزاداروں کی مولا حفاظت فرمائے پورے ملک بلکہ پوری دنیا میں جہاں بھی ذکر محمد و آل محمد کی صفے اعضا بچی ہے مولا ان جگہوں کی حفاظت فرمائے سننے والوں پڑھنے والوں کی حفاظت فرمائے جو ملازمین ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں آپ کے دفاع کے لیے آل محمد کا خالق ان کا کھڑے ہونا بھی عبادت میں شمار فرمائے تمام حاجات کی برآوری کے لیے باجماعت صلوات بھیجیے محمد و آل محمد اجازت ہے بھائی جان آغاز گفتگو کیا جائے حیدری صاحب جتنے میرے دوست احباب بیٹھے ہیں میں شکر گزار ہوں آپ کا آپ سن رہے ہیں اور مالک آپ کو صحت عطا فرمائے اور اس ذکر میں آپ آتے رہے ہیں
संगत के एक मोमिन को जो करंट वगैरह लगा, आले मोहम्मद का खालिक उन्हें सेहत कामला वाजला अता फरमाए। मेरा मौला इतनी जल्दी सेहत अता फरमाए कि कल शबी जुलजना के सामने वो दायरे में भरपूर मातम की ड्यूटी सर अंजाम दे सके। आले मोहम्मद का खालिक वली असर के जहूर में ताजील फरमाए। आवाज़ बुलंद दरूद भेजिए मोहम्मद वाले। अनवान से आप बाखूबी आगा हैं कि तौहीद और रिसालत विलायत, अनवान से पांचवी मजलिस आपकी अजीम आला अरफा और बालीदा समातों की नजर हदिया है, जिसमें हम मुसलसल अर्ज कर रहे हैं कि बादशाह अली की विलायत रिसालत के साथ लाजम व मलजूम है। हैदरी भाई केवला साहब, ये दो लाजम व मलजूम चीजें हैं। और पैगंबर ने गदीर में मौला को मौला दिखाया भी मनवाया भी कि देख लो ये मौला है, ये सिर्फ अभी तुम्हें दिखा रहा हूं, हालांकि ये इस वक्त से मौला है जब तुम भी नहीं थे। ये जाहिरी दिखाया गया, नबी तो नबी होता है, ऐलान जब भी करे नबी नबी होता है। अब मौला है क्या? तारीखुल खुल्फा में जलालुद्दीन सयूती ने जो मौला के माने लिखे, नफीस एकेडमी कराची की शाया, मौला के माने दोस्त जो उन्होंने लिखे हमारे अहले सुन्नत भाई, मौला के माने मुहिब, मौला के माने मुती, मौला के माने इतात गुजार, मौला के माने फरमा बरदार, मौला के माने हलीफ, मौला के माने दामाद, मौला के माने ओला बित सर्फ, मौला के माने हाकम। मैं नहीं कह रहा, एक माना बड़ा अजीब लिखा है, वो लिखते हैं मौला के माने रब। ये शाहजी मैं नहीं कहो तो कल तारीखुल खुल्फा यहां रख दूंगा लाके। ये उन्होंने, वैसे उन्होंने लिखा, शहनशाह नकवी साहब किबला ने भी कहा है इल्मी तौर पे अली को रब कहने में ममानत नहीं है। ये उन्होंने भी कहा है, मेरे पास सबूत मौजूद है, मैं कोई तोहिन नहीं कर रहा या कोई इतराज, ये उन्होंने कहा है। अहले सुन्नत ने लिखा है किबला साहब सैयद हैं शहनशाह नकवी साहब, उन्होंने कहा है। जब उन्होंने रब कहा, किसी ने गाली नहीं कहा, मैं अली की विलायत का नमाज में नाम लू तो मैं काफिर हो जाता हूं। अल्लाह सलामत रखे, अली रब्बुल इज्जत का नुमाइंदा है, अली इमाम मुतलिक है, मेरा मौला और वली है। अजीज जाने ग्रामी कदर ये मौला क्या है? पारा नंबर 28 सूरह तहरीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कद फरजल्लाह लाकुम तहिल्लात अयमानकुम वल्लाहु मौलाकुम। अल्लाह कह रहा है कि मैंने कसमों को तोड़ने वाला कफारा मुकर्रर कर दिया है, अल्लाह तुम्हारा मौला है जो हर शाय से आगा है। मौला के माने लिखे कारसाज, मदद करने वाला। फिर आयत एक और सुनिए सूरह तहरीम में, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अन तत्तूबा इलल्लाह फकद ज़ाक़त क़ुलूबकुमा अंत ज़ाहिर अलैह फा इन्नल्लाह हो वा मौलाहु वा जबरीला वा सालिहल मोमिनीना वल मलाइकातु बादा ज़ालिका ज़हीरा। अगर तुम दोनों अपनी हरकतों से बाज आ जाओ तो ठीक है, तुम्हारे दिल टेढ़े हो चुके हैं। अब मुझे नहीं पता वो किसका दिल था, तफहीमुल कुरान मौलाना मौदूदी पढ़ लेना, कोई थी जिनके दिल टेढ़े हो गए, वरना अल्लाह मददगार है, जबरील मौला है नबी का,
मौला के माने नबी का मौला नहीं, यानी नबी का नासर, नबी का मददगार। यहाँ मौला के माने आए है मददगार के, यहाँ मौला के माने मददगार के। पारा नंबर 11 सूरह यूनस आयत नंबर 30 व रद्दू अल्लाह है मौला हो मौला हक व जल्ला अनहुम मकाना यफ्तरून। अल्लाह कहता है जो चलाकियां तुमने करनी है वो दुनिया में करते रहो, मुझे परवाह नहीं है। रद्दू अल्लाह है मौला हो मौला हक, क्यामत को तुमने जाना तो अली की बारगाह में जो हक है। देखिए मौला, मौला पे होना तो मौला पे का वरद्दू इल्लाहे, पलट जाओगे लौट जाओगे अल्लाह मौलाहुमुल हक, वो जो मौला है और हक है, कर लो जो कुछ करना है। तो मैं भी कहता हूं जिसका जो जी चाहे करना है, जाना तो अहले बैत के पास ही है। आप कहेंगे सनद दें तो दलील यह है, नबी ने नहीं फरमाया ये हौजे कौसर पर मेरे पास पहुंचेंगे, फिर मैं सवाल करूंगा तुमने इनसे क्या किया। यारेदा अलल हौज, भाई मैं सारी हदीस नहीं पढ़ता, अगले एक और आए सुनिए, बड़ी ही प्यारी और खूबसूरत है। कोई कहते हैं ना ना अली को मौला ना कहो, हम शिया सुन्नी तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने मौला को मौला कहते हैं, हमारे अहले सुन्नत भाई भी वो भी बादशाह अली को मौला कहते हैं, मौला से मदद मांगते हैं, मजालिस में आते हैं, सारा निज़ाम करते हैं, ताजिये के साथ होते हैं, अलम के साथ होते हैं, हम अहले सुन्नत को सलाम करते हैं, हमारे भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये किसी का मसला नहीं है, हर वो बंदा जो आयत के ऑपोजिट है ये आयत उस पर फिट हो जाएगी, जो नहीं है वो अली वाला है। अल्लाह ने फिर ऐलान किया और वो ऐलान क्या है, मौला की मुलायत के वक्त सालिका बिअन्नल्लाह मौलल्लज़ीना आमनु इन्नल काफिरीना ला मौला हुम। मेरा हबीब घबराता क्यों है, मौला जो है सिर्फ मोमनों का है, इन्नल काफिरीना ला मौला हुम, काफिरों का मौला होता ही नहीं है। एक सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। मैंने आगे सफर करना है जरा मौला पे ठहर ठहर के, क्योंकि मौला मौला तो मनवाया ना, मौला क्या है उला क्या है। एक और आय सुनिए फिर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल मन काना अदु ले जबरीला फा इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बे इज़्निल्लाह मुसद्दिकन लिमा बैना यदैहि हो दम व बुशरा लिल मोमिनीना। अल्लाह करे जो जबरील का दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है, जो जबरील का दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है। तो जबरील को सूरह तहरीम की आयत नंबर 4 और 2 में क्या कहा, फहिनल्लाह हो व मौला हो, जबरील मौला है यानी मददगार है रसूल का। अगर तुम अपनी हरकतों से बात दोनों बीबियां नहीं आओगी तो मददगार जबरील भी है, मददगार जबरील भी है, मददगार जबरील भी है, साहले मोमन भी है, यानी मौला के माने मददगार, तो रसूल के मददगार है ना, रसूल के मददगार है। कहां से फलसफा ले आए हो, या अल्लाह मदद, या अल्लाह मदद, अल्लाह से मदद मांगो, रसूल से मदद ना मांगो, अली से मदद ना मांगो, हुसैन से मदद ना मांगो, मेरी जान मदद क्यों ना मांगे। कुरान की आयात गवाह है, हम या अली मदद किसी अकीदे के बुनियाद पर नहीं करते, ये अकीदा हमें कुछ दुनिया ने नहीं दिया, अल्लाह और रसूल ने दिया है। अल्लाह कह रहा है जो जबरील का दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है, जबरील क्या है वो मौला है। अब मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ, जबरील शागिर्दे अली है, जबरील जबरील शागिर्दे अली है, और कुरान कहता है फइन्नल्लाह अदुल काफिरीन, जो जबरील का दुश्मन है वो काफर है। मेरी समझ में नहीं आता, जबरील उला है, अली मौला है, उला का दुश्मन काफर है, नबियों के मौला का दुश्मन मोमन कहते हैं। रहमत रहे। मैं हसरत पूरी करूंगा भाई, आप कल के तड़प रहे हैं मैं जानता हूं, लेकिन मैं आई वॉन्ट टू लिविंग दैट मैसेज विच इज कन्वे टू ऑन दैट फुटपाथ स्टैंडिंग, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड विच आई वॉन्ट टू से यू इन दैट इंपॉर्टेंट मैसेज विच इज कन्वे एवरी बॉडी लिसन मी यार। ये जो जुलजलाल बार बार सुनिए, चलिए मैं हसरत पूरी परस्ताई सूरह रहमान एक जुमला का क्या आगे गुजरूंगा, कुल मन अलैहि फानिन व यबका रब्बिका
वजह जुल जलाल वल इकराम हर शाय मिट जाएगी शाय जुल जलाल वल इकराम के चेहरे के तफसीर नूर सकलैन किताब तौहीद कौकबे दुर्री अली बादशाह बैठे थे पैगंबर आ गए। एक दूसरी रिवायत में है पैगंबर अलैहिस्सलाम एक बाग में सफर कर रहे थे सलमान मुहम्मदी ने कहा या रसूल अल्लाह ये जो आया फिल हिदाया है कि जुल जलाल वल इकराम हर शाय मिट जाएगी जुल जलाल वल इकराम का चेहरा ले बैठेगा वो बाकी रह जाएगा हर शाय खत्म हो जाएगी। ये कौन है? मुझे मौला की कसम है पैगंबर ने फरमाया बाग में तेजी से मेरे साथ चलना शुरू कर। सलमान भी चल रहे हैं रसूल भी चल रहे हैं अचानक खजूरों की टहनियां शाखें हट गई। पैगंबर ने कहा जिस अल्लाह के जलाल वाले चेहरे को देखना चाहता है अली आ गया। सलामत रहे सलामत रहे आप सलामत रहे मेरे भाई आपके अभी क्या कहने खुश है भाई साहब तमन्ना ये अल्लाह का जलाल है मालिक का कहर है जी। देखे ये मुस्कुराए तो वो मुस्कुराता है इनका चलना इनकी इताअत इनकी मोहब्बत इनसे उल्फत इन ये सारा उसी का ये नहीं कहा मैयत रसूल फकत अताल्ला मेरे नबी की इताअत ही मेरी इताअत है तो अब कहो मैं नहीं करता नबी की इताअत तो अब वो कह दे कि अली लिसानुल्लाह है अली लिसानुल्लाह है। खुदा की कसम एक और जुमला चलते चलते मौला अली कूफा के मेंबर पर कह रहे थे कूफा के मेंबर पर मैं ये भी कर देता हूँ मैं वो भी इसलिए मैं कुछ रोक के पढ़ रहा हूँ। मौला फरमाते हैं जर्फ देख के हमारी हकीकत बयान करना जर्फ देख के ऐसा ना हो तुम्हें बाद में काफर कहना शुरू कर दे। इसलिए भाई साहब मुझे अपना भी ख्याल है आप सिर्फ और सिर्फ यकीन कीजिए आप तो कभी थाना में शायद गए हैं कि नहीं नाम बल्दिया तो बस नाम ऐड करना है दफा लगती है 196 स्थान में सीआरपीसी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड डायरेक्ट ठीक है तो मैं डायरेक्ट ही जा रहा हूँ खुदा का नाम है सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। मेरे ख्याल में वैसे भी उकाड़े में थाना करीब ही है भाई जान सलामत रहे दोबारा दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। अल्लाह मेरे भाई को सलामत सबको सलामत रखे जितने शिया सुन्नी बैठे हुए हैं बहुत खूबसूरत मजमा इमाम जमाना आपकी हिफाजत फरमाए अल्लाह रब्बुल इज्जत आले मोहम्मद की बिलाह के एहसार में आपको रखे। अजीजाने ग्रामी कदर मौला फरमा रहे थे मैं चाहूं तो ये कर दूं मैं चाहूं तो वो कर दूं एक बंदे को हजम ना हुआ। किताब है मौजज़ात मौजज़ात बहुत ही खूबसूरत छोटी सी किताब है लेकिन अब वो बैन हो चुकी है शायद आपको उर्दू बाजार मकतबा तुरजा या हैदरी कुतुब खाना से या कृष्ण नगर से इन तीन जगहों से आपको मिल जाएगी मेरी जान वहां से आप लीजिए। तुराब पब्लिकेशन चौथा वो तुराब साहब हैं जो बहरिया में जिनके है वहां से आप ले सकते हैं या उर्दू बाजार मैं तो मकतबे तक बता दूंगा पीछे पीछे चल के सारा कुछ दिखा दूंगा। उसने कहा या अली खामोश हो जाइए ये सारे अख्तियार अल्लाह के हैं आप कह रहे हैं कि ये मैं कर दूंगा आप कह रहे हैं मैं कर दूंगा बस वो बोल रहा था अली ने एक ही जुमला आहिस्ता से कहा मन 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 अक्साओ या कल्ब अरे कुत्ते तो मुझसे दूर हो जा अरे कुत्ते तो मुझसे दूर हो जा एक में मन है कि बस तू एक में है अक्साओ या कल्ब कुत्ते दूर हो जा मजमे ने देखा बंदा ने कुत्ता खड़ा था। सलामत रहे मौला आपकी हिफाजत फरमाए और इमाम जमन के विलाओ और परचम के सार में रहे। अजीज जाने ग्रामी कदर मौला ये है कि मौला का दुश्मन अल्लाह का दुश्मन है। अब देखिए अली क्या है मेरे मौला की जब विलायत का ऐलान हो चुका ना तो एक नाम सुना का हारिस बिन नुमान बैरी रसूल करीम मस्जिद में तशरीफ फरमाते असहाब कराम रिजवानुल्लाह अलैह अजमाइन भी तशरीफ फरमाए गुफ्तगू शनीद हो रही है बड़ा ही कुछ जोशीला था। वैसे दुश्मन अली होते तेज हैं पल्ले कख नहीं कुछ
खुदा की सिर्फ जोश लड़ाई झगड़ा ये वो ये कर देंगे वो कर देंगे क्या कर दोगे खा कर दोगे कुछ भी नहीं। जो खुद कुछ ना हो वो कुछ करेगा क्या? कुछ भी तो नहीं है। अजी जाने ग्रामीण कदर हर्ष बिन नुमाने फैरी आया जल्दी जल्दी उसने नाका बांधा सलवाद भेजे मुझे बीबी पाक इन्हें सलामत रखे पाक सईदा इससे हजारों गुना इन्हें अता करें उनकी अता तो फिर अल्लाह की अता है। तो उसने कहा बात सुनिए या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने कहा अल्लाह है हमने देखा नहीं हमने मान लिया आज मैं बताऊंगा अल्लाह के माने क्या है। ये सारे कहते हैं ना तुम काफर हो गए शौकत बाबा शाहजी सैयद आप मेरे बुजुर्ग हैं ना ना इनसे पूछो तो सही अल्लाह रब ये बारी ताला इसका मतलब क्या है ये ताला कौन सा है लॉक है ताला इसका मतलब बताइए रब का मतलब बताइए रब किसे कहते हैं अल्लाह किसे कहते हैं। मैं आज अल्लाह के माने कुछ बता के जाऊंगा इंशाल्लाह अपनी तरफ से नहीं फरमाने मासूम होगा अपनी ना ना जो अपनी तरफ से बताए वो क्या है क्या शैतान करता है। हम तो कुरान और अहले बैत को लेकर चल रहे हैं। अजी जाने ग्रामी के दूसरे ने कहा यार सुना आपने कहा अल्लाह है हमने मान लिया देखा नहीं है आपने कहा जन्नत है हमने मान ली देखी नहीं आपने कहा जहन्नम भी हमने मान लिया देखा नहीं तौबा आपने दिखाई नहीं आपने कह दिया हम मानते गए सारा कुछ अब अली को हम पे बतौर खलीफा नामजद कर दिया है मुसल्लत कर दिया है। कालू अब कुरान सुनना कालू इन हाजा हो वल हक हम तर अलैना हजरा ते मन समाए और तैना बे अस्सा बिन अलीम ये कहकर वो रसूल की बजम से उठा और मस्जिद नबवी से बाहर चलना शुरू हुआ अपने नाका से थोड़ा सा पीछे था कहता है ऐ अल्लाह अगर अली हक है और सच है तो फिर अजाब मुझ पे भेज दे मुझे नहीं पता कंकर कहां अटका हुआ था कहां रुका हुआ था कब से रुका हुआ था खुदा की कसम है अभी नाका की मुहार पे हाथ रखा है उधर से कंकर गिरा तो यहां निकला कहां से मुझे नहीं पता। देखिए हैदरी राम भाई साहब भाई लगा यहां अगर आप कहें कि जी हमें शौक है तफसीर का तो सैयद फरमान इसका कुरान का हाशिया खोल के सुबह मेरे लिए आप दुआ करेंगे कितनी। और देखिए एक छोटी सी बात मेरे आप भाई बैठे खुदा की कसम ये जितने जुमले हदिया किए जाते हैं बहुत मेहनत होती है ये मुसलसल गुफ्तगु करना ये आपकी दुआएं हैं और इनका सदका है ये शबी पर मेरी कोई हसीयत नहीं और वो इलम भी बेकार है लाख हो अगर सैयद का एहतराम नहीं है ये मज़े में मैं लाख खतीब हूँ मुझसे बड़ा जो है वो बड़ा ही है चाहे जो भी है इज्जत में वाजिब समझता हूँ यहाँ पे जो बच्चा भी है मेरे लिए काबिल एहतराम है आप तो फिर मोहतरम है। खुदा की कसम पसलियां लैदा खून लैदा खोपड़ी लैदा अब एक आयत और सुनना फिर लुत्फ लेंगे सूरह अल इनफाल में अल्लाह कहता है मा कान अल्लाह लियुअज्जिबा वअंता फीहिम मोहम्मद इनमें तू रहता है इसलिए अजाब नहीं भेजता। बाबा शौकत शाह जी जो शौकत शाह साहब किबला जो आपके आगे भी मेरे भाई बैठे हैं मालिक ने सलामत रखे अल्लाह तू खुद कह रहा है कि मोहम्मद इनमें तू है इसलिए मैं अजाब नहीं भेजता अब ये आयत किधर गई अल्लाह बचाना ये चाहता है अली का मामला आ जाए मैं तेवर बदल लेता हूँ तेवर ही बदल लेता हूँ अली का मामला आ जाए अजाब वो आयत भाई आयत तो वही के वही है कि इनमें तू रहता है तो मेरा नबी तेरे तो पास बैठा है अजाब ये आ रहा है और बुरी मौजूदगी में आ रहा है और वो कंकर जानते कहां से आया आपको याद होगा अबरहा के दौर में अबाबील आए थे उन अबाबीलों में से एक अबाबील कमजोर था उससे पत्थर उठाया नहीं गया अल्लाह ने कहा तू आज कमजोर है तुझे भी मैंने मुनकर बुलाए थे अली के लिए रोक के रखना है तू भी समझ जा तंदुरुस्त तवाना हो जा अपनी ताकतों को बहाल कर ले तू भी इंतजार कर मैं भी इंतजार करता हूँ। उधर से हर तुम नवाले भैरी ये कहता हुआ निकला कि मुझ पे अजाब नाजल कर अल्लाह ने कहा परिंदे कहा है आजा तेरा वक्त आ गया अपनी जिंदगी को हलाल कर ले मुझे कुरान की कसम कसम है कलाशन को से तेज गोली चलाई है जैसे ही सामने आया
आरएस की तरफ उसने ऐसा पुश छोड़ा, सर में लगा के परिंदा अपनी जुबान में कहता है अल्लाह राजी है, दुश्मन अली फिर नार कर दिया। सलामत रहे। इस तरह नहीं, दोनों हाथ बुलंद कर कर या अली अलैहिस्सलाम मदद, मौला आपको सलामत रखे। वो फिनार हो गया। और फिर सुनिए अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या कहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत, दूसरों को हौसला होना भाई, अल्लाह रब्बुल इज्जत, अल्लाह रब्बुल इज्जत नबी के बारे में अल्लाह आ गया ना। अच्छा पहले मैं अल्लाह बता दूं, तफसीर अल बुरहान जिल नंबर 1 किताब तौहीद शेख सदूक अलैहि रहमा, छठे मौला से पूछा गया मौला ये अल्लाह के माने क्या है। अल्लाह के, वैसे अल्लाह के माने हैं जिसकी जात में तमाम कमालो सिफात समा जाए उसे कहते हैं अल्लाह। ये तो बड़ी हस्तियों में भी समाई हुई हैं। मौला से पूछा मौला अल्लाह, फरमाया अल्लफ लाम लाम और हे, एक अल्लफ दो लाम एक हे। अब समझना मौला फरमाया जो पहली अल्लफ है ना अल्लाह की अल्लफ, इससे मुराद है जितनी तुम पे नेमतें हैं वो हमारी विलायत की वजह से हैं। जितनी तुम पे हमारी नेमतें हैं वो विलायत की वजह से है। फिर जो लाम है वाला फरमाते हैं हमारी विलायत तुम पे लाजिम और वाजब है। कहां ले जाओ मौलवी को, इमाम कहते हैं अली वाजब है, बगैर बाप के पैदा होने वाले कहते अली मुस्ताब। कैसे माने नहीं है लाजम। बाबा शौकत शाह साहब का बेटा ये मजलिस लाजमी, इसका मतलब कंपलसरी जरूरी। तो जब मासूम कह दे तो बात खत्म। फरमाया लाम और हे, अगला जुमला लाम और हे। मौला फरमाते हैं हलाकत रसवाई बर्बादी उस शख्स के लिए है जो हमारी विलायत की मुखालफत करता। समझे, ये है अल्लाह। तो लफ्ज़ अल्लाह में भी विलायत है, लफ्ज़ अल्लाह में भी तबर्रा है। कभी सोचो तो सही, लफ्जों में भी गौर कर लो। अल्लाह को मानो तस्बीहां लेके घूम लो, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर बड़ा, जब आगे अल्लाह अकबर तो फिर कुछ छोटा भी होगा। ये बड़ा किसका तर्जमा कर लिया, देखिए ये बड़ा, ये अब खुश बहस हो जाएगी थोड़ी सी, मैं कर रोशनी डालूंगा आज। अल्लाह ही काफी है, अल्लाह ही काफी से आगे चलते हैं भाईजान। लफ्ज़ अल्लाह में भी मोहम्मद वाले मोहम्मद की विलायत है, क्योंकि अल्लाह मिलता ही इन्हीं के जरिए से है। ये नहीं है तो तुम्हें मिलेगा कैसे। अब कुरान ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम 12:9 सूरह अल इनफाल आयत नंबर 64 बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम या अय्युहन नबी हसबुकल्लाहु मिन तबाहुक मिनल मोमिनीन, मेरा नबी तेरी इत्तबा वो मोमिनीन जो कर रहे हैं वो काफी है, और तेरी मदद के लिए मैं अल्लाह। यानी रसूल के लिए एक अल्लाह, दूसरा वो मोमिन या मोमिनीन जो मुकम्मल इत्तबाए रसूल में है, ये है काफी। इत्तबा ज़हन में रखना। अब फिर अल्लाह ने क्या ऐलान किया है, पारा नंबर 19 सूरह अश्शूरा आयत नंबर 214, क्या नंबर आया है 214।
दो और एक तीन, तीन और चार सात, अलहम्द की आयात सात, ये मेरे मौला अब्बास का अदद है। इंशाल्लाह कि मजलिस में पूरी मौला अब्बास पे सुनाऊंगा आपको। इमाम जमाना करम करें जब, लेकिन वो रिलेशन से ताल्लुक से मरबूत होगी। मेरे मौला की जात के मुतल्लिक क्या फरमाया, वा उन जरा अशरैत कल अकरबी, मेरा हबीब करीबियों को डराओ, करीबियों को डराओ। वगफिज जुनाहिका लमनत तबाहुक मिनल मोमिनीन, जो तेरा इतबा करते हैं अपने शान ने उनके सामने झुका दे। बड़े आराम से आप इसका तर्जमा सुन, अपने शाने उनके सामने झुका दे, अपने शाने उनके सामने। पूरे मजमे की तवज्जो या अली मदद का जवाब भी देने जा रहा हूँ। कुछ हमारे भाई पहले कहते अस्सलामु अलैकुम, कोई पहले कहते या अली मदद, वो कहते पीर मौला अली मदद, पहले सलाम क्यों नहीं किया, या अली मदद कह दिया। तवज्जो तवज्जो, चलते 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 तेरा बात मैं क्लियर कट करता जाऊं। दोस्तों मैं इस्लाम की बात ही करूंगा कि इस्लाम है क्या, उससे ये भी पूछ लेना अल इस्लाम क्या है, इस्लाम क्या है, तस्लीम क्या है, जुसलिम क्या है, अब मैं रजा क्या है, ये मैं सारी बात एक ही जुमले में कह जाऊंगा। पैगंबर ने कहा या अली, मुझे अल्लाह बार बार हुक्म दे रहा है कि मैं एक छोटी सी दावत का अहतमाम करूँ और उनमें 40 लोगों को बुला लूँ, आप दावत का अहतमाम करो। तीन पाव खाना तैयार हो गया, एक बाउल में जो है वो दूध इकट्ठा हो गया। या अली, अब मैंने पैगाम पहुंचाना है। पैगंबर ने कहा कौन है जो इस काम में मेरी मदद करे, वो मेरा भाई बन जाए, मेरा वजीर बन जाए, मेरा नुमाइंदा बन जाए। पैगंबर ने जब ये कहा, अली ने कहा मैं मदद करूंगा, अभी आगाज़े इस्लाम हो रहा है। पैगंबर ने कहा मुझे मदद चाहिए, अली ने कहा मैं करूंगा मदद, मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ आशीष से लेके, आशीष से लेके खैबर तक, बताओ अली ने नबी की मदद का जो वादा किया था पूरा किया था कि नहीं। तू कहता है या अली मदद का लिखा है, तेरे इस्लाम की इब्तिदा ही या अली मदद है। सलामत रहना। भाईजान जहां तक आप पहुंचे ना, मौला या अली मदद पहले कहते हैं इसलिए कि अली पहचान है शजरों की। जब मैं हैदरी साहब कहूंगा कि तोहफा या अली मदद, ये कहेंगे पीर मौला अली मदद, मेरे सवाल में जवाब मिल गया पीर मौला अली मदद। मैं फिर सलाम करके का मजाज भी हूँ, हक भी बनता है कि इन्हें सलाम करूं, क्योंकि शजरे में खबासत नहीं है, शजरे में खबासत नहीं है। तब जाके क्योंकि जब इस्लाम की इब्तिदा अली के बगैर नहीं है, इस्लाम का आगाज, इस्लाम का अस्सलाम वालेकुम का आगाज अली जनबुल्लाह के बगैर कैसे। दीन इस्लाम, दीन इस्लाम, अजीज जाने ग्रामी कदर। और एक दो आयतें पढ़ के मैं अगर कहेंगे तो फिर जहमत तमाम करूंगा। अल्लाह फिर कुरान मजीद में क्या कहता है, एक आयत और, उससे पहले फरमान भी सुनिए। मौला फरमाते हैं मम माता अल्लाह हुब्बेना कानन हक्कन अल्लाहो यबासो मान, जो बंदा हमारी मवद्दत में मर जाए अल्लाह पे वाजिब है, जहां हम 14 हों वहीं वो रहे। जो हमारी मोहब्बत में जान दे दे मर जाए शहीद हो जाए। फिर मौला फरमाते व बिनाओ अमन को मिनल खस्फ फिल बर्रे मिनल गर्क के फिल बहरे, अगर तुम खुशकी पर चल रहे हो तो ये हमारी वजह से है, अगर तुम गर्क होने से महफूज हो तो ये हमारी वजह से है।
चारा तल अनहारा, नहरों में पानी है तो वो हमारी वजह से है। शजरुल असमारा, दरख्तों पे फल हैं तो वो हमारी वजह से है, वो हमारी वजह से है तो फल इनकी वजह से है, नहरें इनकी वजह से है, मोहब्बत इनकी वजह से है, आसमान इनकी वजह से। मौला फरमाते जो जन्नत जाएगा हमारी मोहब्बत की वजह से, कोई जहन्नम जाएगा तो हमारी बड़ी तवज्जो बुग्ज़ो अदावत की वजह से। फिर मौला ने फरमाया, सुन, अल्लाह ने कुरान में कहा है, सुम्मा ला तसअलुना यौमा इज़्ज़ुन अननाई, मैं तुमसे एक नेमत के बारे में सवाल करूंगा, नेमत है अली की विलायत। फिर मेरे मौला से पूछा गया, मौला वहां पे ठहराया जाएगा? मेरे मौला ने कहा तुम ठहराए जाओगे। मेरे उसने कहा मौला इसकी दलील? मेरे मौला ने कहा पारा नंबर 3 सूरह सफात में अल्लाह ऐलान करता है, वकफूहुम अन्नहुम मसअलून मतअलून, तुम ठहर जाओ, वक्फा करो, अभी हमने सवाल करना है। नमाज हाथ में है, रोजे हाथ में है, हज हाथ में है, ज़कात हाथ में है, अमर बिल मारूफ हाथ में है, जन्नत की तरफ बढ़ रहे हैं। आवाज आएगी वकफूहुम, इन्हें रोक लिया जाए, हमने सवाल करना है। लोग कहेंगे मालिक अब कौन सा सवाल रह गया है? शाह इस्माइल शहीद चलवी ने किताब मंसबे इमामत सवा नंबर 12 वर्के की पाइटर पर लिखा है, वो सवाल रोटी का नहीं अली की विलायत का। सलामत जी, सलामत सलामत जी, मालिक आपको सलामत रखे। मैं बाप आपका बड़ा अच्छा सवाल है। किताब दुरुस्समीन अलामा राजा अली बुरसी सफा नंबर 22 वर्क के बाईं तरफ मौला से पूछा गया, मौला अपनी हकीकत को आश्कार तो कीजिए। इमाम ने दाएं देखा बाएं देखा, फरमाया बंदे 20 बैठे हैं, बर्दाश्त करने वाला एक बैठा है। क्या सुन रहे हैं साहब, क्या ख्याल है? इमाम ने फरमाया बंदे 20 है, उसने कहा मौला बयान कर दीजिए। फरमाया तुझे क्या हो गया पगले, बयान कर दूं? 20 बैठे हैं, 2 बचेंगे, 18 मर जाएंगे, मर जाएंगे, क्या करें अब? इसलिए अली हक अली तुम ठहरे। तो जब अली हालात को देख के चुप हो सकते तो मैं मौलवी कौन होता भाई साहब? मुझे क्या जरूरत है भाई साहब, पीछे गाली के फतवे लगवाने की माहौल बना हुआ है। अली ने कम से कम मेरे जैसे मस्कीन के लिए रास्ता आसान कर दिया, वरना इन्होंने कहना था जनाब ये भी खा पी के ए अंदरों में वो ही लगते जे खुले नहीं, फरमान मौजूद है खुले नहीं, चुप बैठे हैं। अली की सुन्नत है, अली की सुन्नत है, इसलिए के शाह जी आप सलामत रहे मेरे भाई, सलामत रहे। वो मखसूस मीटिंग्स होती हैं, वो मखसूस निज़ाम से होते हैं। यहाँ पे हमारे अहले सुन्नत भाई भी बैठे हैं, हमारे अहले सुन्नत, हमारे अहले तशी, कहाँ तक लाइव सुना जा रहा है। तो हर बंदे का ज़र्फ माइंड एक नहीं है, ये बात ज़हन में रखिएगा। इसलिए बजमा दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक आयत और दुआए खैर, अल्लाह आपको सलामत रखे मेरे भाई, इमाम जमाना आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ने पारा 24 सूरह जुमर में ऐलान किया, अब मैं शिर्क की भी तारीफ बता ही दूं। अल्लाह के साथ कोई अल्लाह बना लेना यह शिर्क है। पहले नंबर पे तो मैं एक बात पूछना चाहता हूँ, मैं एक मकान बनवाना चाहता हूँ, मैं मामार के पास गया, मिस्त्री के पास, मैंने कहा जी मकान बनाना है, वो यकीनन कहेगा उसका कोई नक्शा दिखाइए किस टाइप का बनाना है, या नक्शा नहीं है तो मुझे कोई घर दिखा दीजिए, घर भी नहीं दिखा सकते कोई मुझे स्केच दे दीजिए। हैदरी भाई ऐसे ही है भाईजान, जाहिर बात है कुछ स्केच, तब जाके वो मकान बनाएगा, या तो हो मैप नक्शा
या उसे मकान जाके कोई दिखा दिया जाए कि ये डिजाइनिंग देख लो, या उसे कुछ स्केच दे दिया जाए, आइडिया दे दिया जाए, ठीक हो गया तब जाओ। अब अल्लाह के साथ शिर्क दूसरा अल्लाह, पहले तो मुझे ये आइडिया दो अल्लाह है कैसा। खुदा का वास्ता है आप पहुंचे हुए हैं, मौला सलामत रखे, वो है कैसा। अब या तो आइडिया हो, आइडिया हो, जब होगा ही नहीं, माइंड ही नहीं, तो पहुंच ही नहीं सकते, तो फिर शिर्क कैसा। पारा नंबर 24 सूरह ज़ुमर, पैगंबर से अल्लाह ने कहा अरे हबीब लाइन अशरकता ले काफतन्ना अमालों का, हबीब तूने शिर्क किया तेरे अमाल हबत हो जाएंगे, तेरे अमाल हबत हो जाएंगे। मैं पूछना ये चाहता हूँ कि या अल्लाह नबी शिर्क कर सकता है। इसी तरह है जिस तरह अल्लाह ने कहा तूने ये पैगाम ना पहुंचाया तो कोई काम नहीं किया, क्या ऐसा हो सकता है कि नबी काम अल्लाह का ना करे। ये वार्न किया जा रहा है कि अगर नबी ये काम करे उसके अमाल नहीं रहते तो उम्मती का क्या ख्याल है, उम्मती के कहां बचेंगे। मेरे मौला से पूछा गया मौला शिर्क क्या है, अल्लाह के साथ कोई दूसरा अल्लाह बनाना। फरमाया नहीं, अल्लाह के साथ अल्लाह नहीं, जिसने मेरे दादा अली की एक फजीलत में गैर को शामिल किया वो मुशरिक है। अली की फजीलत में किसी को शामिल करना, अली की विलाद और विला में असूल काफी जिल्दों। अगला एक और छोटा नुक्ता, मौला फरमाते हैं जिसने मेरे दादा अली की इतनी सी बात को रद्द कर दिया वो मुशरिक। अब जुमला कहूं वो छोटी सी बात को रद्द करे, नहीं कोई कह दे सैयद शौकत शाह साहब बेटा जिसने मेरे छोटे से बच्चे को डांटा उसके लिए सजाए मौत। शौकत शाह साहब किबला के 6 साल के बच्चे को डांटो तो सजाए मौत, तो जिन्हें 25 साल के मुंडे हाथ ला लिया उनका की बनेगा। मुझे बताओ आप तो सोचेंगे भाई शौकत शाह जी इतनी सख्ती, छोटी सी बात को रद्द करे उसके लिए तो मौत हो, या अली की छोटी सी बात को रद्द करे तो वो मुशरिक है। अब अली कुफा के मिंबर पर कहे लोगों पहचानो अना सलातुल मोमिन अना हज्जुहुम अना ज़कातुहुम, नमाज मैं हूँ, रोजा मैं हूँ, हज मैं हूँ, कुम्स मैं हूँ, जहाद मैं हूँ, अल्लाह की अदान मैं हूँ। छोटी सी बात को रद्द करे वो काफिर है। अली कहे मैं नमाज हूँ जो इससे इनकार करे। ये अली बादशाह अली अगर कहें मैं मोमिन की नमाज हूं तो नमाज से पूछो कि नमाज में नमाज है। यार किसके मानने वाले हो, मौला की भी नहीं मानते इसे, इस वहां पर रख लो, वहां पर रख लो, रावी सिक्का है कमजोर है, रिवायत कहाँ है, किताब का मुल्लफ कौन, छापी किसने, कभी फजाइल के बारे में भी रावी देखे हैं, अली के बारे में रावी मिलते हैं, कभी अपने कारोबार अपनी जिंदगी के बारे में रिवायत देख ली। अगर तू क्या था क्या है, तुझे सिर्फ अली ही मिला है, यही वजह है किसी को क्या शिकवा, अपनों ने ही आले मोहम्मद को तकलीफें दी हुई है। और खुदा की कसम अगर लोग औलादे रसूल को समझ जाते तो हुसैन करबला न जाते। लोग रसूल जातियों का एहतराम समझ जाते तो पाक बीबी दरबार से खाली वापस ना आते। सोगनामा आले मोहम्मद किताब है मक्तल की, मौला अली जब पाक सैन शरीकतुल हुसैन का अग जनाबे अब्दुल्लाह बिन जाफर तैयार से किया ना हैदरी भाई, तो मौला ने एक शर्त रखी, कहा अब्दुल्लाह
मेरी बेटी का हुसैन से बड़ा प्यार है। किसी वक्त में मेरी बेटी को मदीना छोड़ना पड़े तो हुसैन के साथ जाने देना, रोकना नहीं। तूने कहा जैनब रुक तो जाएगी मगर जिंदा नहीं रहेगी, हुसैन के बगैर मर जाएगी। खुदा की कसम रवानगी होने लगी आलिया हुसैन, इजाजत लेने आई इजाजत मिल गई, काफिला रवाना हो गया। आलिया हुसैन चाहती थी काफिला जल्दी जल्दी मदीना से दूर निकल जाए, कहीं अब्दुल्लाह मुझे वापस लेने ना आ जाए। महमल में बीबी बैठी है, किसी मस्तूर ने कहा बीबी हमें घोड़े की धूल नजर आ रही है, कोई दौड़ता हुआ घोड़ा आ रहा है। अली की बेटी महमल में सहम गई, कहती कहीं अब्दुल्ला ना हो, जाफर का बेटा ना हो। वही बात हुई, जाफर के बेटे अब्दुल्ला आ गए। पाक बीबी के महमल के सामने अपनी सवारी करके कहते हैं आप जा रही है लेकिन खाली हाथ। ओनो मोहम्मद की शहादत है ना अदादारो, खाली हाथ जा जाओ। बुजुर्ग अल्लाह तेरी हाय कबूल करे जो मेरे बुजुर्ग कुर्सी पे बैठे हैं। मौला तुझे सवाए गमे हुसैन के कोई गम ना दे। अदादारो मैं बेतासीर सा इमाम का जाकर हूँ, मौला मेरी जुबान में भी तासीर फरमाए और सदा खुश रहे। आले मोहम्मद के गम के सिवा कोई गम ना देखे मेरे। मौला फरमाते हैं जनाब अब्दुल्ला बीबी घर से सफर पे जा रही हो खाली हाथ। हुसैन तेरा भाई है मेरा इमाम है, शरीयत कहती है इमाम पे मुश्किल वक्त आ जाए सदके की जरूरत होती। बीबी ने कहा ऐसे ही है, मुझे खुदा की कसम है जनाबे अब्दुल्लाह ने आगे अपने बच्चे किए कहा जैनब ये ले जा ओनो मोहम्मद, अगर कहीं मुश्किल आ जाए एक को अपनी तरफ से एक को मेरी तरफ से सदका कहकर हुसैन से कुर्बान कर देना। आ गए करबला, खयाम नसब हो गए 10 मुहर्रम 61 हिजरी का वो दिन आया भाइयों जब माओ ने अपने अपने बच्चे सजाना शुरू कर दिए। सारी माए अपने बच्चों को सजा रही थी, बना रही थी, संवार रही थी कि मौला पे अपनी जाने कुर्बान करे हम जहरा की निगाह में सुर्ख रोह हो जाए, रसूल अल्लाह की निगाह में कामयाब हो जाए। आलिया हुसैन ने भी दोनों बच्चों को संवारा है, कंगी की है, तलवार हमायल की है, हुसैन के पास लेके आई। हुसैन ने जब भांजों को देखा ला मुझे मौला की इज्जत की कसम है, हुसैन ने कहा जैनब ये क्या कर रही हो, कहा भाई तुझ पे मुश्किल वक्त आ गया है, मैं सदका देके ये मुसीबत तुझसे टालना चाहती हूँ। हुसैन की आंखें नहीं थी, अदादार सावन का बादल था। बीबी ने कहा भैया मेरे बच्चों को इज्जत दे, मेरे हुसैन ने इज्जत दिया। अदादारों बच्चे मक्तल की तरफ चले गए, अब्बास के शागिर्द आए सामने, अब्बास खड़े हो गए खैमे के सामने, पाक बीबी बैठ गई साथ और मस्तूरात बैठी थी। मेरे मौला अब्बास कह रहे थे मरहबा या औना मरहबा या मोहम्मदा, बच्चों ने ऐसे करार वाले हवार किए ऐसे लगता था जैसे मैदान में अली और जाफर तैयार आए। कोई मेमना पे हमला करता है, कोई मैसरा पे हमला करता है, मुझे मौला की कसम है 7 मील तक औनो मोहम्मद ने फौजी अश्किया को दौड़ा दिया, मैदान खाली हो गया। उमर साद आराम ज्यादा कहता है तुम पर लानत हो, छोटे छोटे बच्चों के सामने तुम दौड़ रहे हो। जवाब दिया गया तो जानता नहीं ये हाशमी खून है, अब्बास के शागिर्द है, अली के नवासे और जाफर के पोते है। अदादारों में कैसे पढ़ू और क्या पढ़ू, 7 मील तक दौड़ाया ना, कहीं मलाई ने अश्किया को बच्चों ने वासले जहन्नम कर दिया। पीछे से माँ की आवाज आई मैं तुम्हें दूध नहीं बख्शूंगी, उम्मते मोहम्मद का कत्ल बंद करो,
मां की दुआ सुनी, पुकार सुनी, तलवारों पे हाथ ढीले पड़े, बस ढीले पड़ना था। एक हरामजादे ने ऐसा वार किया, और से जीन छूट गई, और से जीन का झूठला था। अदादारो मोहम्मद ने वार किया और के कातल को, फिर नार किया। जैसे ही और का कातल फिर नार हुआ, एक हरामी ने मोहम्मद के सर पे वार किया, मोहम्मद ने भी जीन छोड़ी। रो के कहता है, मामा हमारी मदद को आओ। अदादारो हुसैन दौड़े, मुझे मौला की कसम है, हुसैन ने लाशें उठाया है। मेरे मौला लाशें उठाकर जैसे ही खयाम में लाए है ना, खयाम में लाए है। एक और जरा रिवायत पहले सुन ले, साथ मुस्तल कर दूं। ये भी रिवायत है कि बच्चे जंग कर रहे थे, मेरे मौला वो मंजर बता रहे थे। बीबी ज़ैनब हुसैन का चेहरा देख रही थी, अचानक हुसैन के चेहरे का रंग जर्द हो गया। बीबी ने कहा, क्या हुआ? कहा, तेरा औंड जीन छोड़ चुका है। मेरे मौला ने फिर कहा, मरहबा या मोहम्मदा। फिर हुसैन के चेहरे की रंग बदल गई। बीबी ने कहा, अब क्या हुआ? कहा, तेरे मोहम्मद ने भी जीन छोड़ी है। मैंने आज मक्तल में रिवायत पढ़ी है, हुसैन लाशें उठाने के लिए चलने लगे। ज़ैनब ने कलाई पकड़ के कहा, लाशें लेने ना जा, वो तेरा सदका थे। हुसैन जो उतर गया, जितनी देर तू लाशें उठाने में लगाएगा, बहन के पास खड़ा रहे, हुसैन में तेरा चेहरा देखती रहूंगी। मैं कहता हूं, जो एक लम्हे के लिए हुसैन की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकी, अल्लाह जाने जब शिमर हुसैन की पुश्त पर बैठा था और बीबी खैमे के सामने दुहाइयां दे के कहती थी, नमाज मेरा प्यासा भाई।